तो आज हम लोग देखेंगे 1 मिनट के अंदर क्लासिक बुलेट, रॉयल इनफील्ड की क्लासिक बुलेट 350 का एग्जॉस्ट नोट और 37 ईयर ओल्ड मेरी बुलेट स्टैंडर्ड सीआई इंजन ओल्ड मॉडल। तो स्टार्ट करते हैं इसे। तो पहले ये देखिए, तो इसका एग्जॉस्ट नोट सुनने के लिए आप इसको चेक करिएगा। तो आपका ये देखें, और अब हम लोग स्टार्ट करेंगे अपनी ओल्ड मॉडल सीआई इंजन। तो इसको स्टार्ट करते हैं और आपको सुनाते हैं इसका एग्जॉस्ट नोट।